अगर आपको बार-बार खाँसी हो रही है, कई दिनों से आप कफ से सामना कर रहे हैं, खाँसी से सामना कर रहे हैं, तो एक बार आपको आयुर्वेद में बताई गई वासा अवलेह नामक औषधि ज़रूर लेनी चाहिए। वासा अवलेह का डोज़ है 1 चम्मच सुबह-शाम खाना खाने के बाद नॉर्मल वाटर से। ये मेडिसिन आपको 1 महीना लेनी है। रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स के लिए बहुत ही अच्छी मानी गई है। ये दवाई एलर्जीज़ को दूर करती है, लंग्स को भी स्ट्रॉन्ग बना देती है। इससे आपकी इम्यूनिटी अच्छी होती है। वीडियो पसंद आता है तो फॉलो और सब्सक्राइब ज़रूर करें।